हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कुकिंग विद पुतुल में आप लोगों का स्वागत है। चलिए आज की रेसिपी यहाँ पे एप्पल की खीर लेके आए हैं आप सभी के लिए। बहुत ही टेस्टी मज़ेदार यहाँ पे व्रत स्पेशल यहाँ पे एप्पल की खीर। अगर जो भी व्रत करते हैं यहाँ पे सोमवारी व्रत, उसके लिए खास है यहाँ पे एप्पल की खीर। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी या मज़ेदार के यहाँ पे एप्पल का खीर बनता है। चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। अगर नए हैं मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा कि नए आने वाले वीडियो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी।